Very good morning to all of you. I'm Aminul from CSIR, CSIR Chandigarh. I'm one of the project associates under Jigyasa program. So first of all, I would like to welcome all the scientists from various labs of CSIR and our respected guest and all the faculty from Madhya Pradesh Council of Science and Technology and all the teachers and students from different schools to this webinar come virtual tour of CSIR CSIO. So as many of us aware of that Jigyasa program as a national level program which is designed good morning, to connect everyone. The student with a skilled and I experienced like scientist the program as with an objective that here. Learning science by doing so, science. Under there are a couple program, of students who will be joining us until late, webinar, maybe. They are and so many other programs to extend the classroom learning and enhance their scientific approach among the students and teachers. So present webinar come virtual tour with the CSIR, CSIR Jigyasa team is organizing in collaboration with Chandigarh chapter of INNIAS and SPSTI under Lestock Science Series 2.0. So today we have here two guest lecturers. Now I would like to introduce our first invited speaker, Dr. Sugandha Maheshwari, Insper Faculty, Mathematical Science Department in ISR Mohali, and who is active member of INNIAS also. So ma'am will be delivering a lecture on how prime are prime numbers. In this talk, there will be discussion of prime numbers beginning from the fundamentals, properties, and stating some trivial and non-trivial results, and also highlighting the importance of prime number. Over to him. Thank you, Aminul. Let me just share my slide. Yes, ma'am. Okay. Good morning, everybody. Firstly, congratulations to the organizers for this successful series. It's already series 2.0. And I thank to all of them for giving me this platform where I can interact with school students, young, energetic, and enthusiastic minds. So as you all know, I'll be talking about prime numbers, right? A very basic concept taught in school mathematics. And since today we mostly have school students from different classes, so I thought this is probably one basic topic which could be relevant to all of you. And I'll be assuming no prerequisite and we'll be starting from very basics and try to touch upon various things. I'll be recalling the concepts that you have studied or maybe intuitively understood about primes. And I would also like to give you a glimpse of some results and concepts which are generally taken up in college algebra and also some open problems in this direction on prime numbers. So I'd like to give you a flavor of how simple basic concept can draw so much of attention with potential problems naturally arising from them and engaging so many mathematicians over the years, right? So I really hope that by end of this talk, it fascinates you to study mathematics with more insight and also inspire some of you to take mathematics as career, right? And I would like to say that it is a beautiful world to be part of. So feel free to ask questions at any stage if something is not clear, and you can also reserve them for asking at the end of the talk if there is some general question, right? So Aminul, can you please, yeah. So starting from basic definition, what is a prime number? All of us know the prime number is something which does not have a factor, anything but one, and it's right. This is how we prime them. We exclude one and we talk about other numbers if they are prime or not. Next slide, please. So can I just use some symbol to ask you for the next slide rather than, yeah. Aminul, next please. No. So for example, 13 is a prime number because it has only two factors, one in itself. 4 is not a prime number because it also has a factor 2, which is not one in itself. And likewise, you can list, prime numbers, which of these are prime and which of these are not. But the question is, next. Aminul, you need to keep moving here. So the basic question, the fundamental question is, can you always decide if a given number is prime number or how trivial or non-trivial problem this is to decide that, you know, this number is prime or not? Next. Next, please. And so we list some fundamental questions that appear to us. Firstly, how to check if a given number is prime or not. Then how many prime numbers are there,
right? Are they finite in number? Are they infinite in number? And how do you claim such things? How big can prime numbers be? And how do you find them, right? That's even a bigger question, how to really find out these numbers. So let's talk of these questions one by one. Let's take them up one by one. So firstly, how many of you agree that there are infinite numbers? Can I ask from audience, do you think there are finitely many primes or infinitely many prime numbers that you have? Anyone? Okay, let's settle this question. Let's settle this with a proper reasoning. So we'll just use basic properties of prime numbers itself to conclude to this thing that there are indeed infinite number of primes, right? So suppose, Aminul, please proceed. So suppose you have just finite number of primes and you list them all, P1, P2, up to Pn. You have all these primes. And then, next. And then you consider this number, which has product of all these primes, and then you add one to it. So you have a new number, P, okay? This is product of all these. And this is not prime because this is not equal to any one of P1, P2, Pn, which was your complete list. And therefore, it has to have some prime divisor, right? Say P. So, and P must be one of these elements which are considered as complete list of primes, right? Now, if you see carefully, this divides the product P1, P2, Pn, and also this divides the next number to it, the capital P that you have, plus one, right? So basically, it is dividing two consecutive numbers, the product of P1, P2 up to Pn, and plus one also. But is that possible? Can you have some number which divides two consecutive numbers unless it is one, right? So that's a contradiction. And the contradiction arose because we assumed that there are finitely many primes. So indeed, the number of primes that we have is infinite. Okay, so we have settled this thing, and it's very important to have proof proving something, because intuitively you may think that there are finitely many of primes or there are infinitely many primes, but how to settle this, how to, you know, so this is one example of elegant proof that we have due to Euclid in mathematics, that by a simple reasoning you can settle down that there are indeed infinite number of primes, right? So what is the next question? Okay, so yeah, before that, there are other other results also known in this direction, which I'll state without proving. So according to Dirichlet, if A and D are relatively prime, that means they do not have any factor in common, right, other than one, of course, then there are infinitely many primes that you can find in arithmetic progression with the first term as A and common difference as D, right? Next. And consequently, we have that there are infinitely many primes of the form 4k plus 1 and 4k plus 3. That means there are infinitely many primes, which when divided by 4 will give you remainder 1 or 3. Of course, even numbers are not prime except possibly when they are 2. And not only this, this has been that there are infinitely many primes of the form n minus 2 as well. Okay, so just nature is something which is neither proved true or false. So you may like to see what makes people stop from saying true or false for such kind of primes when the number is of the form n square minus 2. Next, please. Okay, so the question is, if there are infinitely many primes, how big can prime number be, right? So I have already mentioned that prime numbers can be really huge. And the largest prime number that is known till date, as of January 2022, is the one that you see on your screen. And this was found in December 2018 by Patrick LaRoche from Florida. And this may surprise you to know the number of digits in this itself is more than 24 million. Okay, so that is something like 2.4 crore in Indian system. And it is more than one and a half million digits larger than the previous record prime number, which was found in 2017, a year previous than this, that was found by Jonathan Case.
And that had more than 22 million digits, right? The two previous ones are also listed on your screen, just recorded for your information. So this figure tells you the number of digits only, and that's huge. That's huge to see, right? So there are really big prime numbers that you have. Next slide, please. In fact, I've also included a list of all such primes, which have been the largest primes known time to time, right? So you can see beginning from 2001 going up to 2013. The previous one, the more current ones I've already stated earlier. And you can see the number of digits that appearing that appear in their presentation in decimal system is also not very simple, not very small, huge, right? And you prominently see this term GIMPS over here. So next slide. So this stands for Great Internet Machine Prime Search. Okay. And this was formed in, this was formed in January 1996. This was meant to discover new world-size machine primes. And this harnesses power of some small computers put together. And this is how it works. In fact, there have been various awards announced under this project for every new prime found every time. The t-shirt that you see on the right-hand side, so that was also to support this cause, this was part of this project, which was meant for advocating the cause for which this is meant. And most GIMPS members join search for the thrill of possibly discovering a new record setting and historic new Mersenne primes. Already 51 Mersenne primes have been found. The one that you see initially was 51st Mersenne prime. And if you're able to find out 52nd, of course, that will bring you a lot of laurels, right? So I've been using this term Mersenne primes. Let's talk about them. If you see the primes which I've talked about right now, they're all of the form 2 to the power n minus 1, right? So if we carefully look at this 2 square minus 1, of course, this is 3, this is a prime. 2 to the power 3 minus 1, if you see that 7, that's also a prime. I've missed on 2 to the power 4 because if you take composite number to begin with, 2 to the power n minus 1 is again going to be composite. You can check this for yourself. You can just take this as small exercise. And the next one, if I try 2 raised to power 7 minus 1. So may I ask anyone amongst you if this is prime or not? Or we'll come to it in a while, how to check something is prime or not. So next slide. So this is indeed a prime number. And what if I ask you 2 to the power 11 minus 1? 2 to the power 10 is 1024. So doubling that to 048, and you have this 2047, but this turns out to be composite number, right? So you have to be careful that not all numbers of the form 2 to the power p minus 1 are prime, but if they are, then they are called as Mersenne primes, okay? So let me tell you something about these Mersenne primes. So many mathematicians have worked in this direction. When is 2 to the power p minus 1 a prime? And over the years, the things were developed. As you can see, for first few numbers, it is easy to see. But as you use the bigger powers, you know, the work increases. Of course, this is somewhat like 400 years old, and computers were not available for calculation, for these huge calculations, right? So there was a French monk called Marie Mersenne, and he stated somewhat in 1644 that the numbers 2 to the power n minus 1, they were primes. Next slide, please. They were primes for these values that you see here, right? The list was given as this thing by him. And they're composite for all other positive integers less than 257, right? So this is how Mersenne's name got attached to these numbers. And of course, it was obvious that Mersenne's peers saw that he could not have tested all of these numbers, right? But they could not test them either, right? So it was until over 100 years later that in 1750, Euler verified the next number in the list, 2 to the power 31 minus 1 to be prime, right? And after another century, in 1876, Lucas verified that, that 120, no, please go before this. Yeah, that 2 raised to power
127 was also prime. So Marcin had missed this one, the previous slide, please. And in early 1900s, Powers showed that Marcin had also missed 89 in the list, 2 raised to power 89, okay, minus 1. And also 2 to the power 107 minus 1. So somewhat around 1947, Marcin's range was rectified, and the correct list is the one that you see here, up to 258. So this is the complete list that we have as of now of Marcin prime. So I'm just repeating once again, numbers of the form 2 to the power p minus 1 are prime if and only if p is one of these. This is true for all p less than equal to 258. In fact, for all n, because if it is not prime, I've already stated that it happens to be composite. Okay, so next slide. So the postal stamp that you see here, I've put it up here because the University of Illinois used this postage stamp to commemorate discovery of 23rd Marcin prime. There has been, as I told you, this GIMPS has been used to find out new Marcin primes every now and then. So 23rd Marcin, and as we go higher, of course, the difficulty level becomes multifold, right? So this was discovered at University of Illinois in 1963. And the head of the mathematics department, the chair of the department, Dr. Bateman, he was so happy about it that he had the postage meter changed to this stamp on the each envelope. So on every envelope, it used to be this stamp that appeared. And this was used until the four color problem was solved in 1976, right? So that is the one about this stamp. So you see the history of Marcin prime dates back to somewhat 15th century and has open questions till date. There are a lot of stories related to this. Theories have developed over time because you can't be arbitrarily finding out, you can't be really looking for a needle in haystack without having any technique. So for example, there is no point in looking for 2 to the power n minus 1 when n is composite, and that already saves you from a lot of calculations, right? And also if you have a number p and also p and then you have 2p plus 1. And if you look at Marcin primes of, then P or Q must divide MP or MP plus 2, right? But not both. So such kind of techniques, such kind of conditions, and also that if P is an odd prime, the Marcin prime MP has to be plus or minus 1 modulo 8. So all these kind of results have been developed over the time. Technology is vastly used, as I mentioned earlier also. The power of computers is harnessed to get these results. And a dozen of Marcin primes have been found only in last 15 years. Okay, so I guess it is right time to point that mathematics is much more deeper and involving that you can actually think to be, you can actually imagine to be. And one thing which is very important here is the curiosity and ability to question. You know, somebody started with this thing that, okay, there is some pattern, we can see that, you know, such numbers are forming primes, and then, you know, verification, and then giving a proof to it, ruling out the possibilities. That's what that's how mathematics, you know. Okay, so coming back to some basics, if that got a little too heavy on Marcin primes, so let's refresh the list of the questions that we had already. Beginning with the first question, how does one determine whether given number is prime or not? That is something that we will address. For example, we were looking for if 127 is prime or not, right? So and the next could be, how does one find out new prime numbers? You know, if you already have such big numbers, how to go about the next ones, or how do you make sure that these are all? And are there more classes of primes? You have already seen a class of primes of the form 2 to the power n minus 1, right? So let's talk about how does one determine whether a given number is prime or not, right? So for example, I begin with 127, and you just by looking at it, you may try to guess, you may try to find a factor of it, and failing by trying with some of the numbers, say
two or three, Aminul, please don't move ahead of this. Yeah. So, so you keep trying with two, three, and then maybe you give up on this, saying that, you know, we have tried with some numbers and probably this is not. And maybe a little too hard, hardworking people will try to look for all possibilities, right, to check all the factors. But what is the optimal way? The optimal way is something that mathematicians look for, right? So you should be able to give a definite yes or no. That is one thing. It shouldn't be like may or may not be. And also, you not being able to find out a divisor does not mean that nobody can find out. You really need to prove your claim that if you're saying that it is not, it is a prime, then there has to be a clear reason to this, that it does not have any divisor other than 1 and 127, right? So is 2 a divisor? No, it's visible. 3 is not divisor, fine. But why? May I know from one of you? Does 3 divide 127? Anyone amongst school students, just to see that you are with me. So no, I hear no, a lot of no's. Oh, I see that you are muted at that end. And the simple reason that you people are taught is that, you know, some of digits you need to check. If that turns out to be divisor of 3, then it divides the number, otherwise not. And that's a correct reason. But how many of you know the reason behind it? Have you ever wondered why does this happen? If you have sum of digits divisible by 3, what makes that number also divisible by 3? Yeah, right. Just try to ponder over it. Just try to think over this. So coming back, 2, 3 are not divisors. And should 4 be checked? 4 shouldn't be checked, because if 2 is not dividing it, of course, 4 should not be dividing. And for the same reason, if you know that some prime is not dividing the number, any multiple will also not be dividing it. So that tells us that we just need to check by the factors which are prime. Okay, so we just have to look for whether it has a prime divisor or not. Because if it has a divisor, there has to be a prime divisor. Okay, all right. So 5 does not divide it. That is also apparent. The last digit is not 0 or 5. Something, again, that you know intuitively also. Even if somebody did not tell you, you knew it always. That how do you see some number is divisible by 5 or not? By 7, I suggest directly checking by 7 that 127 is not divisible. Also, you can see that it's, 11 does not divide it by the test that you already have, right? Now, how long do we continue? Shall I keep checking for all the factors up to 127? That will be a lot of work, but maybe at times we do have to do a lot of work. That shouldn't be a reason. But can I cut down on my calculations? Okay. So the statement that you see on the screen, it says a composite number n has a prime divisor less than or equal to root n. So let me give you a very simple reason for this. So what we are saying is we have to check whether a given number is prime or not. That means, does it have a divisor or not? Okay. And we have already seen that if it has a divisor, it has a prime divisor. Now I'm claiming that there has to be at least one divisor which is less than square root of this number, because if n is a composite number, right, and you can write it as product of two numbers, two factors, of course the factors will appear in pair a and b, right, and each of them is not equal to n or 1, then if both of them have prime divisors which are greater than root n, the product will exceed n, right? So that is not the case, and therefore there has to be some prime divisor less than or equal to root n. So this is something very intuitive. This is something very much convincing and understandable, but this saves a lot of our work. This small observation saves a lot of your work, okay? So the factors that you should try for, the prime numbers that you should try for, should only be the ones which are less than square root n. So 127
I've been asked to use Hindi language by a couple of students. Is that okay? I'd like to ask organizers. Are there people with? Okay, I'll try to converse in Hindi as much. ठीक है, तो जो prime factors हम ले रहे हैं वो square root n से छोटे वाले अगर हम check कर लेंगे उतना हमारे लिए sufficient होगा. Fine. Okay, next please. Aminul, next please. So 127 के लिए हमें कहाँ तक चेक करना पड़ेगा? उसका स्क्वायर रूट अगर हम देखें तो वो 13 से तो कम ही है. 13 का स्क्वायर 169 है. ठीक है, तो इसीलिए मैं 11 पे रुक गई थी. ठीक है, 2, 3, 5, 7, 11 हमने चेक किया और वहां तक अगर कोई उसको डिवाइड नहीं कर रहा है तो आगे भी हमें कोई प्राइम नंबर नहीं मिलने वाला है जो उसका फैक्टर होगा, जो उसका डिवाइजर होगा. तो सिमिलरली अगर 10 तक आपको चेक करना है, 10 का स्क्वायर रूट, ठीक है, उससे छोटे सिर्फ 2 और 3 ही प्राइम नंबर्स हैं जो आएंगे. ठीक है, तो उसमें कौन कौन से नंबर्स हमारे पास है? 2, 3 एंड देन 5, 7. दीज आर द प्राइम नंबर्स दैट यू कैन सी अप टू 10 आएंगे. किसी भी नंबर को चेक करने के लिए आपको सिर्फ ये चेक करना है कि ना तो वो 2 से डिवाइड होता हो ना वो 3 से डिवाइड होता. ठीक है, आगे चलिए. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. तो अगर यही टेक्निक अगर हमें नेक्स्ट स्लाइड अमिनुल. सो यही टेक्निक अगर हमें लगानी है कि हमें 100 तक सारे प्राइम नंबर्स निकालने हैं. ठीक है, तो मैंने क्या किया है, दिस इज अ ग्रिड दैट यू कैन सी, आई लिस्टेड ऑल नंबर्स अप टू 100 और 1 को वहां से आप डिलीटेड मान के चलिए बिकॉज 1 इज नॉट अ प्राइम नंबर. वी ऑलरेडी हैव सीन, वी ऑलरेडी अज्यूम इट दैट इट्स नॉट नंबर 1 दैट वी आर टॉकिंग अबाउट. नेक्स्ट स्लाइड. तो मैं क्या करती हूँ, सारे मल्टीपल्स ऑफ 2 डिलीट कर देती हूँ. ठीक है, कलर में देख पा रहे हैं आप, सो रीड देम एज डिलीटेड. सो 2 से मल्टीपल यानी कि 100 तक, पहले एक बार उसको मैं फिर से क्लियर कर देती हूँ, 100 तक किसी भी नंबर को चेक करने के लिए कि वो प्राइम है या नहीं. ठीक है, तो आपको सिर्फ क्या चेक करना है, वो कौन कौन से नंबर्स हैं जिससे आपको चेक करना है. 100 का स्क्वायर रूट है 10 और 10 तक के प्राइम नंबर्स हैं 2, 3, 5 और 7. सिर्फ 4 नंबर्स हैं. ठीक है, तो पहले मैंने 2 के मल्टीपल्स डिलीट कर दिए. नेक्स्ट स्लाइड. इसी तरीके से फिर जो बचे हुए हैं उनमें से 3 के मल्टीपल्स डिलीट कर दिए, यू कैन सी देम ग्रीन में है. नेक्स्ट 5 के मल्टीपल्स हमने डिलीट कर दिए. फिर उसके बाद 7 के मल्टीपल्स अगर डिलीट कर दिए तो हमारे पास जो नंबर्स बच जाते हैं, नेक्स्ट स्लाइड प्लीज, तो ये नंबर्स हमारे पास बचेंगे. और तो बेसिकली हमने क्या किया है, सीव, सीव का मतलब समझते हो, छालनी, हम उसमें से छानते जाते हैं जो हमको नहीं चाहिए. तो हमने पहले 2 के मल्टीपल्स हटा दिए, फिर 3 का मल्टीपल्स हटा दिए एंड सो ऑन. एंड करते करते जो नंबर बचे हैं, बिकॉज ये 2, 3, 5 या 7 से डिवाइड नहीं हो रहे हैं, तो दीज आर ऑल द प्राइम नंबर्स दैट वी हैव अप टू 100. ठीक है, लेट मी टेल यू, जो ये इराटोस्थेनेस का नाम आप देख रहे हैं, ही वाज ग्रीक मैथमेटिशियन और इनफैक्ट जो वो जिस चीज के लिए फेमस है, ही गेव एक्यूरेट मेजरमेंट ऑफ अर्थ सर्कमफ्रेंस. अर्थ के सर्कमफ्रेंस के बारे में उन्होंने रिजल्ट्स दिए थे और उस रिजल्ट्स के लिए उन्होंने बेसिक यूक्लिडियन ज्योमेट्री का यूज किया था सिर्फ. राइट, तो ही इज फेमस फॉर दैट. And he used this fact to give this sieve, this method of writing down primes, जिस भी n तक के लिए चाहिए. मैंने 100 तक के लिए किया, आप 200 तक के लिए ट्राई कर सकते हैं, 300 तक के लिए ट्राई कर सकते हैं. सो एक सिंपल सा बेसिक प्राइमैलिटी टेस्ट हमने देखा और उससे हमारी कितनी कैलकुलेशंस बच गई कि हमने एक एक नंबर को उठा के चेक नहीं किया. ठीक है, या किसी एक पर्टिकुलर नंबर को चेक भी करना है तो लिमिटेड प्राइम्स से हमको सिर्फ चेक करना है. राइट, तो देर आर ओनली few digits, a few primes that you need to check with whether a given number is prime or not. Okay, so that was the first thing. Next, आगे और भी प्राइमैलिटी टेस्ट हैं. नेक्स्ट स्लाइड. तो बहुत सारे प्राइमैलिटी टेस्ट हैं, जैसे कि फर्मास थ्योरम है, विल्सन्स थ्योरम है, उसके अलावा देर इज वन ड्यू टू फ्रोबेनियस ऑल्सो. बट यहाँ पे मैं, क्योंकि अंडरस्टैंडिंग का एक मिलर राबिन प्राइमैलिटी टेस्ट करके भी है, सोलोवे स्ट्रैसन प्राइमैलिटी टेस्ट, बट बिकॉज आपका जो अभी लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग है, जो चीजें आपने पढ़ी हैं उसके हिसाब से जो मुझे ठीक लगे वो 2 टेस्ट मैंने इंट्रोड्यूस करने का सोचा. So the first one that you see in screen is Fermat's little theorem. So Fermat has been a
फेमस मैथमेटिशियन, देर इज लॉट टू नो अबाउट हिम, अगर आपके इंटरेस्ट हो तो आप उनके बारे में जान सकते हैं. फर्माज लास्ट थ्योरम इज समथिंग जो बहुत सारे मैथमेटिशियंस को जिसने इन्वॉल्व करके रखा ओवर द इयर्स. एनी हाउ, तो ही सेज दैट ए इज नॉट डिविजिबल बाय पी, देन ए टू द पावर पी माइनस वन, माइनस वन इज अ मल्टीपल ऑफ पी. ओके, सो बेसिकली जो मैथमेटिक्स पढ़ रहे हैं उनके लिए द thing is like a to the power p minus 1 is 1 congruent to modulo p. okay, is language mein hum isko batate hain, but aapke liye understanding ke liye ye cheez hai. to yahan thodi si baatein hain jo hame matlab dhyan dene wali hain ki kya keh rahi hai theorem, ki agar p prime hai to koi bhi integer lo jisme p nahi aata, theek hai, p jisko divide nahi karta, to ye number jo hai wo multiple of p ho jayega. for example agar p ko 5 liya, a ko 2 liya, तो 2 की पावर 5 माइनस 1 यानी कि 4 माइनस 1 इफ यू सी 15 है और वो मल्टीपल ऑफ 5 है. ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट प्लीज. एंड ऐसे ही अगर आप a इज इक्वल टू 3 लेते हो तो 3 रेज टू पावर 3 जो है वो मल्टीपल ऑफ 4 नहीं आ रहा, बिकॉज 4 इज नॉट अ प्राइम. ठीक है, बट इसमें थोड़ी ध्यान रखने वाली बात ये है कि अगर तो p प्राइम है तब ये मल्टीपल ऑफ p होगा, बट अगर ये मल्टीपल ऑफ पी आ रहा है तो हम ये नहीं कह सकते कि उस नंबर को कॉम्पोजिट होना पड़ेगा. ओके, क्योंकि कॉम्पोजिट नंबर्स भी कंडीशन को सेटिस्फाई कर सकते हैं. एग्जाम्पल, अगर आप ए को 2 लेते हैं, एन को 341 लेते हैं, 341 इज नॉट अ प्राइम बिकॉज इट इज डिविजेड बाय 11. देन इफ यू लुक एट दिस पावर 2 की पावर 340 माइनस 1, तो ये मल्टीपल ऑफ 341 आएगी. एंड लेट मी टेल यू, इसको ये चेक करने के लिए ये मल्टीपल ऑफ 341 है या नहीं, 2 रेज टू पावर 340 नहीं कैलकुलेट करना पड़ेगा. ओके, देयर आर टेक्निक्स व्हिच फर्स्ट ईयर कॉलेज अलजेब्रा इज समथिंग दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड कि इस पावर को हम कैसे कंप्यूट करें. ओके, इवन विदाउट यूजिंग कैलकुलेटर्स. तो इसको अगर हम तरीके से कैलकुलेट करते हैं टेक्निक्स लगा के, तो हमें इतनी बड़ी पावर, मतलब ये पूरा नंबर नहीं निकालना पड़ेगा. ठीक है, ऐसे प्राइम्स जो ये कंडीशन को सेटिस्फाई करते हैं इनको बोला जाता है सूडो प्राइम्स. ओके, क्योंकि ये प्राइम नंबर्स नहीं है बट ये इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं. नेक्स्ट प्लीज. और ऐसा भी हो सकता है कि कुछ कॉम्पोजिट नंबर्स आपको मिले जो इस कंडीशन को हमेशा सेटिस्फाई कर रहे हैं. जैसे इसमें तो मैंने पर्टिकुलर ए को 2 लिया है ना, तो जो ये 2 के साथ इस कंडीशन को सेटिस्फाई करते हैं उनको हम सूडो प्राइम्स बोलते हैं. बट ऐसे भी प्राइम्स हैं जिनके लिए ए की आप कोई भी वैल्यू लो, ठीक है, मतलब विच आर को प्राइम टू एन दैट यू आर टेकिंग, तो उस पावर के साथ भी ये कंडीशन सेटिस्फाई होती है. फॉर एग्जाम्पल, इफ यू कैन सी ऑन द स्क्रीन, ए टू द पावर 560 माइनस 1 जो है वो हमेशा ही मल्टीपल ऑफ 561 होगा, ए की जो मर्जी चॉइस आप लो, विच इज को प्राइम टू 561. ठीक है, तो ऐसे जो नंबर्स हैं इनको बोलते हैं कार्माइकल नंबर्स या एब्सोल्यूट सूडो प्राइम्स, क्योंकि अगेन ये प्राइम्स नहीं है बट ये कंडीशंस को सेटिस्फाई करते हैं. नेक्स्ट प्लीज. एंड लेट मी टेल यू सूडो प्राइम्स, सॉरी बैक प्लीज. सो लेट मी टेल यू सूडो प्राइम्स और एब्सोल्यूट सूडो प्राइम्स, अगेन दीज आर डिफरेंट क्लासेस दैट आर क्रिएटेड आउट ऑफ दिस, दीज आर स्टडीड. एंड अप टू 1 मिलियन there are only 245 pseudo primes. okay, they are really rare. and absolute pseudo primes ki agar baat kare to there are just 43 absolute pseudo primes up to 1 million, right? but they are infinite. this has been proved in 1994. absolute pseudo primes are infinite in number, however rare they are, right? next please. Okay, so there is another primality test that I would like to talk you about, but let me introduce the notation for this. Factorial. Some of you आपने ये term सुनी होंगी जो plus one plus two में जिन्होंने mathematics लेते हैं वहां पे ये term use में आती है. ठीक है, तो n factorial का क्या मतलब है कि सारे numbers 1 से लेकर n तक आप multiply कर लो. ठीक है, so 0 factorial क्या है, 1 factorial क्या है, I've listed some of them for you, and likewise of course you can tell me you understand what is this. ठीक है, next please. so Wilson's theorem कहती है कि जो p, अगर हम कोई भी prime number p लेते हैं, हाँ, तो p minus 1 factorial, that means you take product of all the numbers up to p minus 1 और उसमें 1 add करो. ठीक है,
तो वो जो है वो मल्टीपल ऑफ पी आएगा. ओके, सो यू कैन वेरीफाई दिस फॉर सर्टेन नंबर्स. फॉर एग्जांपल 5 ले लो, तो 5 माइनस 1 4, 4 फैक्टोरियल इज 24 प्लस 1 25, एंड दैट यू सी इज डिविजिबल बाय 5, राइट. एंड दिस विल नॉट बी ट्रू फॉर एनी कॉम्पोजिट नंबर. फॉर एग्जाम्पल अगर आप 4 के साथ चेक करो, सो 4, देयर इज अ क्वेश्चन फ्रॉम जय, कैन वी हैव इट अमिनुल? या देर आर टू क्वेश्चन, मे बी देर रेलिवेंट ऑन दिस स्लाइड. सो कोमल हैज ऑल्सो रेज हैंड. Okay. I guess you need to allow them. Okay. They get a new time question. Yeah. So Jay and then Komal. Jay has left the meeting. I don't know if Anupam. Ma'am. I have a question. Yes, Deepak. मैम ये बोलना चाहता हूँ कि आप थोड़ा सा हिंदी में बता दो तो अच्छे से समझ में आ जाए. ओके, मैं कोशिश कर रही हूँ, लेकिन मुझे पहले नहीं पता था तो मैंने उस हिसाब से प्रिपेयर किया था. ठीक है, मैं कोशिश करूंगी जितनी हो सके हिंदी में. और कोई क्वेश्चन? कृतज्ञ शर्मा इज देयर? यस मैम. मैम माय क्वेश्चन टू यू इज दैट Ma'am, particularly the Wilson's theorem is only applicable to prime number, right? Yes. Ma'am, the Wilson's theorem. Yes. And because the converse is also true, so if there is some number which does not satisfy this, we can be sure कि वो composite होगा. मतलब अगर कोई number है जो इसको satisfy नहीं करता है, तो हम कह सकते हैं कि वो number prime नहीं है. That is why हमें उसको primality test बोल रहे हैं. Okay? या बट मेरे को यहाँ पे थोड़ा सा ये भी मेंशन करना चाहिए कि प्रैक्टिकल पर्पस के लिए ये जो विल्सन्स टेस्ट है, विल्सन्स थ्योरम है, वो बहुत इफेक्टिव नहीं है. बिकॉज जैसे जैसे नंबर्स बढ़ते जाते हैं तो ये फैक्टोरियल की कैलकुलेशन जो है वो बहुत ह्यूज हो जाती है, राइट. कोमल शर्मा, शी वॉन्ट्स टू आस्क समथिंग. कोमल बोलिए. कोमल कुछ कहना चाहते हो? Okay, I'll move ahead in case. Ma'am, we can take the questions at last also. Right, that will be better. I just thought maybe we kuch relevant to this hai. Haan ji. Okay, next slide please. Right, so I think you missed some slides, Aminul. Okay, next to this. All right, let's talk about this. So you saw that हमने देखा कि एक क्लास ऑफ प्राइम्स हमारे पास थी, मर्सिन प्राइम्स, जिसमें हम 2 to the power n-1 टाइप के नंबर्स को देख रहे थे, कब वो प्राइम थे कि नहीं थे, है ना. और हमने ये भी देखा कि हर नंबर इस फॉर्म का जो है वो प्राइम नहीं होगा. वो काउंटर एग्जांपल था वहां पे 2 to the power 11-1 में हमने देखा. और कुछ मर्सिन प्राइम्स हमने लिस्ट भी किए और ये देखा कि 51 प्राइम्स अभी तक हमारे पास निकल चुके हैं, मतलब फाउंड हो चुके हैं. तो ऐसी और भी क्लासेस है, नेक्स्ट प्लीज, ऐसी और भी क्लासेस है. सो एक और जो कैटेगरी ऑफ प्राइम्स है, दैट इज अबाउट फर्मर्स नंबर और फर्मर्स प्राइम्स. तो इसमें किस टाइप के नंबर्स हैं? 2 to the power 2 to the power n+1. तो फर्मा ने ऑब्जर्व किया कि इस टाइप के नंबर्स अगर मैं लिखता हूं तो ये प्राइम्स आते हैं. तो राइट हैंड साइड पे आप देख सकते हो कि लिस्ट है यहाँ पे इस टाइप की कैलकुलेशन की. और अगेन मैं इसके बारे में बताना चाहूंगी कि जब उसने ऑब्जर्व किया कि फोर तक भी कैलकुलेशन अच्छी खासी हो जाती है ना, तो जब उसने चेक किया कि यहाँ तक ये प्राइम्स आ रहे हैं, तो उसने अनाउंस कर दिया, मर्सिन को बताया कि ये सारे प्राइम्स हैं और मेरा ये क्लेम है, मेरा ये प्रूफ है कि जो इस टाइप के जो नंबर्स होंगे वो हमेशा प्राइम होंगे. ठीक है, लेकिन 1732 में ऑयलर ने प्रूव किया कि ऐसा नहीं है. इनफैक्ट अगर आप F5 को भी देखो, यानी कि n की वैल्यू को अगर 5 भी डालो, तो वहां पे ये फेल हो जाता है. अगर आप देखो यहाँ पे मैंने थर्ड लाइन में, अगर आप देखोगे ये जो नंबर है, ठीक है, 2 to the power 32+1, ये 641 से डिविजिबल आता है, राइट. और उसके बाद 1880 में
एफ लैंड्री जो है उन्होंने प्रूव किया कि जो सिक्स्थ फर्माज नंबर है वो भी प्राइम नहीं है, उसकी भी फैक्टराइजेशन है, ठीक है। और ये नहीं अभी तक प्रूव हुआ है या कहा गया है कि फर्माज प्राइम जो है वो इनफाइनाइटली मेनी है या फाइनाइटली मेनी है, पर एक गेस जो किया जा रहा है वो ये है कि अब मतलब सारे ही नंबर्स इसके बियॉन्ड जो है कॉम्पोजिट आएंगे, दैट इज द गेस दैट पीपल आर मेकिंग, बट इट इज स्टिल ओपन एंड इट हैज बीन आंसर्ड अप टू एन इक्वल्स टू 31, वहां तक द लिस्ट हैज बीन वेरीफाइड। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज, देयर इज नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। सो देयर इज अनदर क्लास ऑफ प्राइम्स दैट यू सी, यूक्लिडियन प्राइम्स। तो मैंने इसको कैसे डिफाइन किया है, मैंने नहीं डिफाइन किया, मैंने कैसे लिखा है, P की पावर हैश आप देख रहे हो वो सिंबल मैंने यूज किया है कि वहां तक जितने प्राइम्स हैं उन सबको मल्टीप्लाई कर लिया जाए, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर 3 हैश की बात करें तो 2 और 3 आर द प्राइम्स जो वहां तक आएंगे, तो 2 और 3 को मल्टीप्लाई किया प्लस 1, तो दैट मेक्स इट 7, ठीक है। राइट हैंड साइड पे आप पिक्चर में देख सकते हो कि कुछ प्राइम्स जो है इस फॉर्म के वहां पे लिखे हुए हैं, लेकिन जैसे ही हम 13 हैश प्लस 1 कैलकुलेट करते हैं तो ये पता चलता है कि ये प्राइम नंबर नहीं है, राइट। तो जो लोगों ने हमेशा क्या ट्राई किया कि हमें अगर और प्राइम्स चाहिए तो वो किस फॉर्म के हो सकते हैं, अगर डायरेक्टली नहीं फाइंड आउट कर सकते तो इस टाइप के नंबर्स क्या प्राइम है, इस टाइप के नंबर्स क्या प्राइम है, तो उस टाइप से हमने चेक किया। और ये जो यूक्लिडियन प्राइम्स आप देख पा रहे हो 1000 तक सिर्फ 19 प्राइम्स हो चुके हैं, और ये जो लिस्ट है वो ये यू कैन सी 120,000 तक चेक हो चुके हैं कि यहाँ तक और कोई प्राइम्स नहीं है एक्सेप्ट फॉर द 19 नंबर्स दैट आर देयर। और ये नहीं प्रूव हो पाया है, ये नहीं एस्टैब्लिश हो पाया है कि इतने जो प्राइम्स हैं वो इनफाइनाइट हैं, इस टाइप के जो प्राइम्स हैं वो इनफाइनाइट इन नंबर है या कम है या फाइनाइट नंबर है वो नहीं पता, लेकिन इस टाइप के कॉम्पोजिट नंबर इनफाइनाइट है वो हमें पता है। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। और ऐसे ही एक जो रेंज है वो है रेप यूनिट प्राइम्स की। सो रेप यूनिट नंबर्स आर रियली नाइस एंड आपने बहुत सारे पैटर्न्स देखे होंगे इस टाइप के नंबर। तो क्या करना है, 111 का एक स्ट्रिंग बनाना है, ठीक है। तो इस टाइप के नंबर्स कब प्राइम होते हैं, दिस इज ऑल्सो जो लोगों ने इसको स्टडी किया है, लोगों ने इसको चेक किया है। फॉर एग्जाम्पल 2 पे तो ठीक है 11 इज अ प्राइम नंबर एंड 3 डेफिनेटली इज नॉट बिकॉज 111 सम ऑफ डिजिट्स इज 3, इट्स डिविजिबल बाय 3, है ना। और अगेन कोई आप जब इवन स्ट्रिंग्स लोगे तो डेफिनेटली वो डिविजिबल बाय 11 होगा, तो वो भी नहीं काम चलेगा। तो इनमें से कौन कौन से नंबर्स हैं जो प्राइम्स हो सकते हैं, तो जो लिस्ट 2001 तक हमारे पास थी मैंने यहाँ पे लिखी है 2, 19, 23, 317 एंड सो ऑन। और आप देखोगे कि कितने रेयर हैं, रेप यूनिट में प्राइम्स हमें बहुत कम मिलते हैं, और इसके बारे में कोई कंजेक्चर भी एज सच नहीं बना है कि एग्जिस्टेंस के बारे में कि फाइनाइट है या इनफाइनाइट है या वो सब चीजें, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। सो आई हैव टॉक्ड अबाउट डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्राइम्स व्हिच आर देयर एंड लेट मी टॉक अबाउट सम प्रॉपर्टीज, सम बेसिक प्रॉपर्टीज ऑफ प्राइम नंबर्स, और फिर उसके बाद हम बात करेंगे कि प्राइम नंबर्स को पढ़ना ही क्यों है, उनकी इंपॉर्टेंस क्या है, ठीक है। ओके, सो अ वेरी बेसिक प्रॉपर्टी, जैसे कोई अगर प्राइम नंबर है पी, हाँ, वो अगर किसी टू नंबर्स के प्रोडक्ट को डिवाइड करता है, जैसे P डिवाइड्स AB, तो उनमें से वो किसी एक को जरूर डिवाइड करेगा, राइट। दिस इज नॉट ट्रू इन जनरल। फॉर एग्जांपल 4 है, 460 को डिवाइड करता है, ठीक है। 4 डिवाइड्स यहाँ पे गलत लिखा हुआ है, दिस एग्जांपल इज नॉट करेक्ट, इट शुड हैव बीन समथिंग let it be for the timing. So for example you have 4 dividing 2 times 2, okay, but 4 does not divide 2, so that's not true. But agar 4 ki bajaye aap koi ek prime number se start karte which divides the product of two numbers, to unme se ek ko divide usko karna hi padega, theek hai. So p divides ab implies P divides A or P divides B, and this is not property enjoyed by composite numbers in general. ठीक है, बहुत सिंपल सा रिजल्ट है जो यूक्लिड ने दिया था।
लेकिन जो आप क्लास में प्रूव करते हो रूट टू इज इरेशनल, उसके आर्ग्यूमेंट को एक बार फिर से रिवाइज करना द वे इट इज टॉट टू यू इन क्लास 9 or 10, एक बार उसको जाके दोबारा देखना इस प्रॉपर्टी को हम वहां पे यूज करते हैं. यू लुक फॉर अ प्राइम नंबर, है ना, जो ए को डिवाइड करता है बी को डिवाइड करता है. जब रूट टू को आप ए बाय बी फॉर्म में लिखते हो तो जाके एक बार दोबारा इसको चेक करना कि हम कहाँ पे इस प्रॉपर्टी को यूज करते हैं. ठीक है, और इससे जो हमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक है उसका प्रूफ मिलता है, इट फॉर्म्स बेसिस टू दैट. उसके अलावा मैं एक और प्रॉपर्टी यहाँ पे हाईलाइट करना चाहूंगी, बाइनोमियल कोफिशिएंट्स आपने जरूर पढ़े होंगे, स्पेशली द स्टूडेंट्स प्लस वन के स्टूडेंट्स को बाइनोमियल कोफिशिएंट्स जरूर पता होंगे क्या होते हैं. ठीक है, पी चूज के इज डिफाइंड बाय पी फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय के फैक्टोरियल P minus K factorial. तो जब भी NCR, this is how you define it, है ना? तो इस N में जब भी N prime होगा, तो ये सारे coefficients जो हैं, वो divisible by P होंगे. Okay? So if you have 5, तो 5C0, 5C1, 5C2, 5C3, 5C4, ये सब जो हैं divisible by P आएंगे. I'm sorry, ये इक्वालिटी नहीं आनी चाहिए थी, जीरो और P के लिए नहीं है. ये यहाँ पे लिखने में थोड़ी गलती की हुई है. सो के हैज टू बी स्ट्रिक्टली बिटवीन जीरो एंड पी. सो 5C1 से लेकर 5C4 तक सब में जो है 5 विल अपियर एज अ फैक्टर, एंड दिस इज ट्रू फॉर एनी प्राइम पी बट नॉट ट्रू फॉर एनी एन विच इज कॉम्पोजिट इन जनरल. ओके, नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. ओके, फिर मैंने अभी थोड़ी देर पहले बोला था फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक, जो आपको सब पता है, बट मैं उसको यहाँ पे प्रॉपर वाली फॉर्म में स्टेट करूँ. तो ये क्या कहते हैं कि कोई भी नंबर n से अगर आप स्टार्ट करोगे, आप उसको प्राइम फैक्टराइजेशन उसकी लिख सकते हो, है ना. प्राइम फैक्टराइजेशन इज समथिंग जो आपने जो आपके फेमिलियर टर्म है. ओके, तो उसको आप प्रोडक्ट ऑफ प्राइम पावर्स लिख सकते हो किसी भी नंबर को. दिस इज व्हाट इट मींस टू से. तो और ये जो रिप्रेजेंटेशन है हमेशा यूनिक होगी, सिर्फ ऑर्डर इधर उधर हो सकता है. फॉर एग्जांपल 12 को कोई 3 × 2 स्क्वायर लिखेगा, कोई 2 × 3 × 2 लिखेगा, कोई 2² × 3 लिखेगा, बट यू कैन ऑलवेज राइट इट इन दिस फॉर्म, दैट इज डूएबल. नेक्स्ट स्लाइड. तो ये जो रिजल्ट है, जस्ट इसका प्रूफ भी कोई बहुत मुश्किल नहीं है. दिस इज मोर और लेस अबाउट अंडरस्टैंडिंग दिस थिंग, राइट. एंड इट वाज अगेन गिवन बाय यूक्लिड इन हिज बुक एलिमेंट्स, राइट, बुक 9 ऑफ दैट सीरीज. तो इसका हमें फायदा क्या है, ये जो हम प्राइम फैक्टराइजेशन लिख पाते हैं, तो इसका हमें फायदा क्या है. सम ऑफ दीज यू हैव ऑलरेडी सीन स्कूल में हम यूज करते हैं इसको. ठीक है, बहुत स्ट्रेस उस पर शायद नहीं देते, बट नोइंगली अननोइंगली वी यूज इट very often. तो अगर कोई दो नंबर्स हैं हमारे पास m और n, और फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक से हम उसकी डीकंपोजिशन प्राइम फैक्टराइजेशन अगर लिख लेते हैं, और मैं क्या करती हूँ, जो प्राइम्स इन दोनों में आ रहे हैं, सपोज किसी एक में नहीं भी आ रहा, तो उसको वहां लिख लेती हूँ और पावर जीरो के साथ ले लेती हूँ. ठीक है, तो ऐसे मैं इसकी डीकंपोजिशन लिख सकती हूँ. तो इससे मुझे इनका अगर प्रोडक्ट लिखना है, वो बड़े आराम से हम पावर्स को सिंपली एड कर सकते हैं. ये m की पावर a होना चाहिए था, यहाँ राइटिंग में थोड़ा एरर है. अगर पावर कंप्यूट करनी है तो हर पावर में आप वो मल्टीप्लाई कर दीजिए. ठीक है, अगर जीसीडी निकालना है दो नंबर्स का, तो उसमें से क्या करना है, स्मॉलर पावर पिक कर लेनी है, मिनिमम ऑफ द पावर्स पिक कर लेनी है, यू विल गेट जीसीडी. सिमिलरली एलसीएम के लिए आपने मैक्सिमम पावर चूज कर लेनी है. ठीक है, ये हम बार बार करते रहते हैं जब हम नंबर्स के साथ मतलब we have to do these operations. Next slide please. So for example, I have also included two example, one example. So आपके पास अगर 24 है और 30 है, ये दो numbers हैं, तो 24 की prime factorization लिखी, उसमें 2 और 3 आएगा, 30 में 2, 3 और 5 आएगा. तो 5 क्योंकि missing था 24 में, मैंने 5 की power 0 करके लिख लिया वहां पे. ठीक है, तो अब जब multiply करना है तो क्या करना है, 2 की powers को add करना है, 3 की पावर्स को ऐड करना है, 5 की पावर्स को ऐड करना है. ठीक है, सिमिलरली जब जीसीडी निकालना है, इधर 1 है, इधर 3, यू जस्ट टेक 2 की पावर 1. सिमिलरली पावर 1 एंड 5 की मिनिमम पावर इज 0, सो दैट इज नॉट इंक्लूडेड, एंड लाइकवाइज एलसीएम यू टेक द मैक्सिमम ऑफ द टू. ठीक है, सो दिस इज जस्ट टू टेल यू हाउ
fundamental theorem of arithmetic is basic but very important and something that you keep using every now and then. Next slide, please. एंड उसके अलावा कुछ एक दो फंक्शंस मैंने और इंट्रोड्यूस किए हैं, जैसे कि अगर आपको नंबर ऑफ डिवाइजर्स निकालना है हाँ, तो उसके लिए आप इसी प्राइम फैक्टराइजेशन को लिखो और फिर क्या करो, पावर्स को जो प्राइम की पावर्स हैं उनमें वन वन ऐड करके अगर मल्टीप्लाई करोगे तो उससे आपको सम ऑफ प्रोडक्ट ऑफ डिवाइज नंबर ऑफ डिवाइजर्स मिल जाएंगे और सम ऑफ डिवाइजर्स के लिए भी हमारे पास फॉर्मूला है. तो जहां पे हम फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक का यूज कर सकते हैं तो उसके बाद ऑल दोस डिवाइजेस फॉर एग्जांपल. नेक्स्ट स्लाइड. तो एक डेमोन्स्ट्रेशन पर्पस के लिए सिंपल एग्जांपल मैंने लिया है कि अगर आप 12 लेते हो हाँ, तो अगर मैं आपको बोलूं 12 के कितने डिवाइजर्स हैं, तो एक तरीका तो आप सारे डिवाइजर्स लिखने बैठोगे, बट अगर आपके पास प्राइम फैक्टराइजेशन है तो पावर में क्या आ रहा है, 2 1, तो सिंपली 2 प्लस 1 और 1 प्लस 1, 3 और 2 को मल्टीप्लाई किया एंड यू गेट आंसर है 6. ठीक है, इसी तरीके से अगर सम ऑफ डिवाइजर्स निकालने तो इस फॉर्मूले में पुट करके मेरे पास आंसर आ जाता है कि सम ऑफ ऑल डिवाइजर्स जो है ये 28 होगा. इसी तरीके से और भी फंक्शंस होते हैं, नेक्स्ट प्लीज, स्पेशली जो नंबर थ्योरेटिक फंक्शंस, जो मल्टीप्लिकेटिव फंक्शंस होते हैं, वहां पे सब जगह हम इस थ्योरम का को अप्लाई कर सकते हैं टू गेट द आंसर्स. ठीक है, ओके, सो लेट मी चेंज सम ट्रैक समवट अ लिटिल बिट डिफरेंट फ्रॉम प्राइम्स एंड देयर प्रॉपर्टीज. तो अब हमको ये देखना है, यू रिमेम्बर मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि जो मर्सिन प्राइम अभी मिला है और जो इससे पहले मिला था, दे डिफर्ड बाय मिलियंस ऑफ डिजिट्स, राइट, एंड ऑल्सो the difference can be as small as 1, for example 2 or 3, unme difference kitna hai, sirf 1, lekin chalo wo to ek even number tha, usko hum hata de, to minimum difference kitna hoga kisi bhi do odd primes mein, at least ek composite number to unke beech mein aayega, hai na, jaise ki 3 aur 5 hai, 5 aur 7 hai, but 7 aur 9 prime nahi hai, to 7 aur 11 mein jo hai difference badh gaya, wo 1 ki bajaye 3 ho gaya. Theek hai, okay. तो कहने का क्या मतलब है कि जो दो प्राइम्स हैं वो एक दूसरे से कितनी दूर हैं, अगर हम इसको जज करना चाहें, अगर हम इसके बारे में थोड़ा सा सोचना चाहें, दे कैन बी एज क्लोज के वो सिर्फ डिफरेंस जो हो एक नंबर का हो, मतलब n और फिर नेक्स्ट हो n प्लस 2 और आई शुड बेटर से p प्लस 2. बट उसके अलावा अगर आपको डिफरेंस बड़ा करना है, वो कितना बड़ा हो सकता है, वो कितना भी बड़ा हो सकता है, ये कह रही हूं मैं. अगर आप लास्ट में देखो मैंने क्या लिखा है कि सपोज आप डिफरेंस चाहते हो कि 10 का डिफरेंस हो दो नंबर्स में, हाँ, तो क्या करोगे, ये वाले नंबर्स ले लो, 10 फैक्टोरियल प्लस 2, उसमें फैक्टर आ जाएगा 2, 10 फैक्टोरियल प्लस 3, उसमें फैक्टर आ जाएगा 3, 10 फैक्टोरियल प्लस 4, उसमें फैक्टर आ जाएगा 4, करते करते 10 फैक्टोरियल प्लस 9, उसमें फैक्टर आ जाएगा 9, 10 फैक्टोरियल प्लस 10, उसमें फैक्टर आ जाएगा 10. तो ये सारे नंबर्स जो हैं कंसेक्यूटिव भी हैं और इनमें से कोई प्राइम भी नहीं है क्योंकि इनका एक एक फैक्टर तो हमें दिख ही रहा है. अग्रीड. तो आपको कितना भी बड़ा डिफरेंस करना है दो नंबर्स में, आप उतना डिफरेंस कर सकते हो. ओके, आपने एन फैक्टोरियल लिया, उसमें क्या किया, 2 3 4, सो ऑन अप टू एन एड करते गए. ओके, सो उससे आपको एक लिस्ट मिल गई कंसेक्यूटिव नंबर्स की जिनमें से कोई भी प्राइम नहीं है. ओके, तो दो नंबर्स, कैन वी बी क्विकर, बिकॉज़ या आई विल गो क्विकली, जस्ट गिव मी 5 मोर मिनट्स टू वाइंड अप. ओके ओके अमिनत, ओके, सो या नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. ओके, नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. ओके, तो ऐसे नंबर्स जिनके बीच में डिफरेंस मिनिमम है, जो कंसेक्यूटिव हैं और जिनके बीच में डिफरेंस सिर्फ एक नंबर बीच में आता है, हाँ, डिफरेंस दो का है, इनको हम बोलते हैं ट्विन प्राइम्स. ओके, सो यू कैन सी 3 5 आर ट्विन प्राइम्स, 5 7 आर ट्विन प्राइम्स, बट 7 and 11 आर नॉट ट्विन प्राइम्स एंड सो ऑन. ठीक है, नेक्स्ट प्लीज. एंड सो देयर इज अ लिस्ट ऑफ ट्विन प्राइम्स अप टू 200. मैं इसके बारे में बहुत डिटेल नहीं दूंगी,
एंड देर आर सम क्वेश्चंस फॉर यू टू सर्च फॉर योरसेल्फ अगर आपको इसमें इंटरेस्ट आता है कि ट्विन प्राइम्स अप टू 300 कौन कौन से हो सकते हैं, क्या ट्विन प्राइम्स भी इनफाइनाइट इन नंबर है. In fact, yes, this is a conjecture. This is not proved yet. And if you can prove it, of course, you will be very much renowned in the world of mathematics. Or largest twin primes, jo hume pata hai, wo kitne bade hai? Jaise primes ke baare mein pata tha, twin primes ke baare mein kya pata hai? Aur maine ek pair yahan pe likha hai to tell you that there are very big twin primes also. Theek hai? Next slide, please. So, यहाँ पे आप ये ग्राफ जो देख रहे हो दैट इज टेलिंग के नंबर ऑफ प्राइम्स में ट्विन प्राइम्स की परसेंटेज जो है वो क्या है एंड ये बहुत कम है. ठीक है, बहुत रेयर होते हैं ट्विन प्राइम्स नेक्स्ट इन कंपैरिजन टू प्राइम नंबर्स. और इसे प्राइम डिफाइन किए गए हैं, कजन प्राइम्स डिफाइन किए हैं, वेरियस फैमिलीज दैट वन कैन रीड ऑफ. नेक्स्ट प्लीज, नेक्स्ट प्लीज. So there are some more results that are displayed over here. कि अगर p and nth prime है तो वो जो है इससे कम होगा, एक bound है उस पे. कोई odd prime अगर है तो that has to be difference of two successive squares. और कितने primes, जो कौन से primes है जिनको हम as a sum of four squares लिख सकते हैं, इस type की problems है. And let me tell you, these are not easy problems to handle. In general, they are not easy problem to handle. आप एक या दो केस में example तो निकाल सकते हो, but to find counter example मुश्किल है. और to prove कि ये चीज हर एक के लिए ट्रू है वो इवन और मुश्किल है. एंड यहीं पे जो मैथमेटिकल टूल्स है उसका जो रोल है वो पिक्चर में आता है. ठीक है, नेक्स्ट प्लीज. सो यू सी अ गोल्डबर्ग कंजेक्चर. सो अगेन दिस इज एन ओपन प्रॉब्लम कि हर इंटीजर को, हर इवन इंटीजर को हम सम ऑफ टू नंबर्स लिख सकते हैं जो या तो वन होंगे या काउंटर एग्जाम्पल. किन को ऐसा नहीं, again you will be having a good result at your hand. Next please. So the conclusive thing, why prime numbers are prime, important kyun hai, inko padhna hi kyun hai. So first very thing, these are fascinating. I think I have been able to convince you that there are lot of things that you can explore about prime numbers. ठीक है, तो initially हमें लगता है कि अगर हमने multiples of two delete कर दिए फिर तो आधे ही number रह गए, फिर उसमें से multiples of three भी निकाल दिए तो और कम हो गए, five के, seven के, ऐसे करते जाएं करते जाएं तो हो सकता है हमारे पास तो numbers ही नहीं बचेंगे, prime numbers बचेंगे ही नहीं. But ऐसा नहीं है, हमने देखा कि infinitely many prime numbers हैं. So that is one interesting property that we saw, and there are many others that you can see if you explore them further. They are building blocks. आपने देखा fundamental theorem of arithmetic में कि अगर आप primes पे काम कर लेते हो तो आप किसी भी number पे काम कर सकते हो. So they are sort of building blocks. ठीक है, कि हर number जो है वो prime numbers पे बना हुआ है. तो to study prime number in itself becomes important. Then several open questions. इतना कुछ है primes के बारे में जानने के लिए, इतना कुछ है primes के बारे में सीखने के लिए कि there is lot of potential of contributing to it. वहाँ पे आप बहुत सारा काम कर सकते हो. And जो practical life में जो use आता है सबसे बड़ा वो उसका है data security में. आपने देखा होगा messages are end to end encrypted. इस type के आपके पास message display होते हैं WhatsApp पे, और otherwise भी बहुत सारे हम passwords use करते हैं. Encryption decryption की जो technique है, हाँ, इसको जो crypto ग्राफी की जो पढ़ाई है वहां पे प्राइम नंबर्स का बहुत यूज होता है, क्योंकि उसकी जो सिक्योरिटी है वो इस चीज पे डिपेंड करती है कि किसी नंबर को हम फैक्टराइज कर सकते हैं कि नहीं. एंड टू फाइंड आउट अ प्राइम फैक्टर टू नंबर बिकम्स वेरी डिफिकल्ट. मतलब एक तरफ तो हमारे पास है कि फाइंडिंग आउट प्राइम इज डिफिकल्ट, फैक्टराइजेशन इज इवन मोर हार्ड प्रॉब्लम. ठीक है, तो ये जो क्रिप्टोग्राफी है उसका एक इम्पॉर्टेंट कॉम्पोनेंट इज दिस थिंग दैट हाउ टू फैक्टराइज समथिंग इनटू प्रोडक्ट ऑफ प्राइम्स, राइट? एंड दैट इज समथिंग दैट यू यूज एवरी टाइम इन योर लाइफ, राइट? एवरी डे बेसिस पे इसको यूज करते हैं. नेक्स्ट, सो बेसिकली, या सो basically I'd like to conclude owing to time, because I can speak continuously for hours on this topic, but then we have to stop somewhere. This is by Paul Erdős. He says that it will be another million years at least before we understand the primes. So ye apne aap mein ek infinite
काइंड ऑफ एरिया है स्टडी करने के लिए, बहुत कुछ है यहाँ पे सीखने के लिए. एंड जो पर्पस है इस लेक्चर का इज नॉट टू आपको डराने के लिए नहीं है कि इतना कुछ है और आपने अभी, दैट इज टू टेल यू द इम्पोर्टेंस ऑफ यू नो द इम्पोर्टेंस ऑफ मैथमेटिक्स, कैसे हम टेक्निक्स को बिल्डअप करके चीजों को समझते हैं, ऑप्टिमाइज्ड वे में स्टडी करते हैं, एंड हाउ व्हाट काइंड ऑफ रिजल्ट्स एक्चुअली वी कैन गेट थ्रू दीज थिंग्स. एंड वन थिंग विच स्टूडेंट्स ऑफन आस्क मी कि हम चीजों को प्रूव क्यों करते हैं. ओके, सो प्रूव इज समथिंग विच इज वेरी इंपॉर्टेंट टू सेटल डाउन थिंग फॉर एवरीथिंग. ये नहीं है कि एक सर्टन लिमिट तक आपके पास कोई आंसर आ रहा है तो सेम पैटर्न विल कंटिन्यू फॉर एवर, दैट इज नॉट द थिंग. एंड टू अंडरस्टैंड एवरीथिंग देयर हैज टू बी सम लैंग्वेज व्हिच यू नीड टू अंडरस्टैंड. फॉर एग्जांपल, अगर फैक्टोरियल का मतलब नहीं पता तो आप सर्टेन चीजें कोएफिशिएंट्स कैसे सीख पाओगे, राइट? तो इसलिए ये सब चीजें थ्योरी बिल्डिंग है, दैट इज डन सो दैट यू कैन रियली अप्रिशिएट एंड अंडरस्टैंडिंग the main results which come out of it. Okay, so I'll stop here. Thank you, and over to you, Aminul. Thank you, ma'am. Thank you for your wonderful information, informative lecture. So, ma'am, there is some sort of questions. Someone is asking, can we have this PPT? Okay, I think we can share this PPT to respective faculty so that they can spread it out. So then, is there any more questions? Niranjan sir, can you take any more questions? There are some raised hands. No, sir. You can start. First time is less. Yes, sir. Can you start, sir? Yes, you can start, sir. Okay. So thank you, ma'am. We'll move forward to our next topic. That is, like, we have another guest lecturer here. So I'd like to introduce our next speaker, Dr. Ranjan Kumar Jha, scientist, biomedical applications in CSIR, CSIR Chandigarh. So sir will be delivering a lectures on robotics and artificial intelligence. So this talk will be about fundamentals of robotics and its application in different sectors. Also, sir will be discussing his research work at Biomedical Application Division at CSIR, CSIR Chandigarh. So over to you, sir. Ranjan, sir. Thank you, Aminul. Good afternoon to all. I'll share my screen first. Okay, is it visible, right? Yes, sir. Completely. Okay, my voice is clear. Yes, sir. Amila? Yes, sir. You can go ahead. Okay. So the first session is over now. The second session is all about the robotics. And so I'll talk. So I'm presently working here at CSIO in biomedical division. And here we are trying to develop some medical devices and some robotic tools. So main aapko thode glimpse uske bare mein bhi dunga and we'll see. So is slides mein, mere slides mein hum different robots dekhenge and its different application kis kis alag field mein hai. And chota sa maine ek session live 3D printing ke liye bhi rakha hai. So I'll tell you how we can 3D print an object. Uspe bhi chota sa session hai and then we'll see the surgical robots. Okay. So let's start. So I'll start with this video. Just see this video. So you may have heard about Tesla, right? So these are the robots which are used in the Tesla assembly industry, like in their factory to assemble the cars. So you can see we called this as a serial robot. So you can just visualize and you can just observe what all are the uses of these kind of robots and how the actuation mechanism or the design of the robot is. And here one can observe also that why we need these kind of robots, right? So these kind of operation is very difficult for a human to do, to perform, right?
So we'll go to the next robot. So this is a kitchen robot. We call that as a kitchen robot. This is from a company called Mole. And you can see this robot is there in the kitchen to, you know, to make some dishes or a different kind of dishes. So you can see this kind of robot, and we'll, in the future slide, we'll discuss about the mathematics and how these kind of robots work. We'll see that. So I'm just giving you the glimpse where are the applications of robots. Okay. So यहाँ पे हम देखते हैं, तो यहाँ पे कोई भी रोबोटिक सिस्टम डिजाइन करने के लिए तीन इंपॉर्टेंट पार्ट हैं. सो फर्स्ट पार्ट इज इलेक्ट्रोमैकेनिकल कॉम्पोनेंट. सो आपने जितने भी रोबोट अभी देखे उसका एक मैकेनिकल स्ट्रक्चर है, राइट, एक पर्टिकुलर डिजाइन है. तो वो एक डिफरेंट स्टडी है, वो एक डिफरेंट पैराडाइम है जहां पे हम स्टडी करके वो डिजाइन फाइनल करते हैं. फिर उस रोबोट का जो भी फंक्शनिंग है उसके पीछे एक मैथमेटिक्स और फिजिक्स है, कैसे वो मूव करता है, वो थ्री डी एनवायरनमेंट में मूव करता है, वो भी हम थोड़ा सा पार्ट आगे स्लाइड्स में देखेंगे. एंड उसके बाद जब मैकेनिकल और फिजिक्स हमारा फाइनलाइज हो जाता है, फिर हम उसका सॉफ्टवेयर, जिसको हम आजकल सॉफ्टवेयर कहते हैं, वो पार्ट उस रोबोट के लिए डालते हैं कि वो उसको परफॉर्म कैसे करना है या फिर हम कैसे उसको ऑपरेट करेंगे. ठीक है, तो ये तीन इंपॉर्टेंट पार्ट है किसी भी रोबोट को डिजाइन करने के लिए. सो लेट्स स्टार्ट विद मैथमेटिक्स. एक छोटा सा ये हम देखते हैं, क्योंकि आपका ये 3D ज्योमेट्री, काफी सारे शायद आप 11th और या 12th से होंगे तो आपके 3D ज्योमेट्री है, राइट. तो सबसे इम्पोर्टेंट रोबोटिक्स में क्या है कि हमें सबसे पहले किसी भी ऑब्जेक्ट को मैथमेटिकली डिफाइन करना आना चाहिए, राइट. अगर हम मैथमेटिकली डिफाइन नहीं कर पाएंगे तो हम रोबोट को बता नहीं पाएंगे कि ऑपरेशन कैसे परफॉर्म करना है. फॉर एग्जाम्पल, लेट सपोज यहाँ पे हमारे पास एक टेबल है, राइट. और जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में देखा, वो जो रोबोट था वो यहाँ पे कुछ आइटम था वो उठा के इस पॉइंट से इस पॉइंट पे रख रहा था. तो ये रोबोट को कैसे पता चल रहा था कि वो इस पॉइंट से इस पॉइंट पे उठा के रखेगा, या फिर ये फिजिकल वर्ल्ड की इंफॉर्मेशन रोबोट तक कैसे पहुंच रही थी. तो हमें क्या करना पड़ता है, फिजिकल वर्ल्ड को मैथमेटिक्स में उसका मैथमेटिकल मॉडल बना के उसको डिफाइन करके फिर ही हम एक रोबोट को समझा सकते हैं कि वो कैसे करना है. तो जो सबसे बेसिक है, पहले तो हमें पता होना चाहिए कि हम पॉइंट को कैसे डिफाइन करेंगे, राइट. तो आप सभी ने पढ़ा होगा कि एक पॉइंट को डिफाइन करने के लिए हम जैसे थ्री डायमेंशनल कोऑर्डिनेट, जैसे हमारा जो स्पेस है वो एक थ्री डायमेंशनल कोऑर्डिनेट है, राइट. उस सिस्टम में हम डिफाइन कर सकते हैं कि एक्स की तरफ कुछ कॉम्पोनेंट होगा, वाई के डायरेक्शन में कुछ कॉम्पोनेंट होगा, जेड के डायरेक्शन में कुछ कॉम्पोनेंट होगा, करेक्ट. तो हम इस इंफॉर्मेशन से, और हम आगे इसका प्रैक्टिकल यूज भी देखेंगे कैसे हम 3D प्रिंटिंग एप्लीकेशन में हम ये यूज करने वाले हैं. ठीक है, अब मान लो कोई एक, ये तो हम पॉइंट की बात हो गई, अब ये जो पॉइंट है ये थ्री डायमेंशनल एनवायरनमेंट में कहाँ कहाँ मूव कर सकता है, कितने जगह, तो हम उसको कहते हैं डिग्रीज ऑफ फ्रीडम पॉइंट के लिए, करेक्ट. उसके बाद एक मान लो एक ऑब्जेक्ट है कोई, एक टू डायमेंशनल या थ्री डायमेंशनल ऑब्जेक्ट है, फॉर एग्जाम्पल ये टेबल. अब हम इस टेबल को एक पॉइंट के फॉर्म में तो डिफाइन कर नहीं सकते, क्योंकि ये टेबल अगर हमने यहाँ रखा है तो ये इस टेबल का ओरिएंटेशन भी कुछ हो सकता है. तो पॉइंट्स के साथ साथ हमें इसके डायरेक्शन को भी डिफाइन करना पड़ेगा, तो वो भी हम 3D ज्योमेट्री से डिफाइन कर सकते हैं. ठीक है, अब आपको मैं एक 3D प्रिंटिंग का आपको बताऊंगा कैसे करते हैं. तो ये एक लीनियर एक्चुएटर है, लीनियर एक्चुएटर हो गए, इसके अंदर एक मोटर है, मोटर जब मूव होता है तो ये किसी एक एक्सिस पे मूव होता है, ओके. और ये एक 3D प्रिंटर है, तो यहां पे हमारे पास एक, दो और तीन, और यहां पे एक फोर, टोटल फोर नंबर्स ऑफ लीनियर एक्चुएटर हमने असेंबल किए हुए. अब फॉर एग्जाम्पल हम चाहते हैं कि हम इसको 3D प्रिंट करें, एक गणेशा का आइडल है एंड वी वॉन्ट टू 3D प्रिंट इन द रियल टाइम. तो ये कैसे करेंगे और क्या इसके पीछे का मैथमेटिक्स है, तो वो हम इस सेशन में देखते हैं. ठीक है, तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि पहले हम इस ऑब्जेक्ट को डिफाइन करेंगे, जो गणेशा आइडल है उसको हम डिजाइन करेंगे. डिजाइन करने के बाद अब हम चाहते हैं कि ये 3D प्रिंटर इसको प्रिंट करे, तो इसके पास इंफॉर्मेशन कैसे आएगा. तो
हम इसका एक STL फाइल बनाते हैं. STL फाइल बनाने का मतलब हम इसको हर बहुत छोटे छोटे पॉइंट्स में डिवाइड कर लेते हैं. ठीक है, अब मानो ये थ्री डायमेंशनल एक कोऑर्डिनेट ले लेते हैं और हर जगह हम छोटा छोटा एक पॉइंट डिफाइन कर देते हैं. ठीक है, तो हमारे पास एक फाइल है जिसके अंदर ये सारे इंफॉर्मेशन है सारे पॉइंट्स के, और वो सारे पॉइंट्स कलेक्ट होके हमें ये शेप देते हैं. जो ये पॉइंट है फिर हम इस पॉइंट को इस ये जो हमारा रोबोट है इसके साथ मैप करते हैं. ठीक है, अब इसको मैप, अब रोबोट को पता चल चुका है ये इंफॉर्मेशन, मतलब हमने इसके एक्स वाई और जेड के इंफॉर्मेशन हमने इस रोबोट को दे दिया. ठीक है, अब यहाँ पे जो ये लीनियर एक्चुएटर है वो इस एक्स वाई जेड के कोरोस्पॉन्डिंग मूव करेगा और हमें ये पार्ट प्रिंट करके देगा. तो यहाँ पे क्या है, इसको हम कहते हैं स्पूल, ये एक मटेरियल है, इसको वो क्या करता है लिक्विफाइड होकर, यहाँ पे एक एक्सट्रूडर लगा हुआ है, ये लिक्विफाइड होता है और फिर वो इस जो भी हमने पॉइंट्स दिए हैं उस पॉइंट पे वो पोजीशन पे जाता है और फिर वो उसको 3D प्रिंट कर लेता है. ठीक है, मैं आपको एक लाइव सेशन पे दिखाने की कोशिश करता हूँ, जस्ट वन सेकेंड. ठीक है, मैं कोशिश कर रहा हूं कि आपको एक लाइव सेशन से दिखाऊं. आपको स्क्रीन विजिबल है राइट? अमीनुल आप स्क्रीन देख पा रहे हो? हाँ देख रहा है, दिख रहा है, दिखाई दे रहा है, दिख रहा है. ठीक है, ये एक 3D प्रिंटर है जैसा हमने फोटो में देखा था. यहाँ भी ये एक्चुएटर्स हैं डिफरेंट राइट, ये आप देख सकते हो ना, ये एक्चुएटर है और ये एक एक्सट्रूडर है और ये वायर मेल्ट होकर और ये पार्ट प्रिंट कर रहा है जो हमने गणेशा का आइडल देखा था. तो ये एक एप्लीकेशन है, तो आपको क्लोज व्यू में दिखाने की कोशिश करता हूँ कैसे प्रिंट हो रहे इसके जितने भी एक्स वाई कोऑर्डिनेट है एक्स वाई जेड वो उस पे मूव कर रहे हैं और वो लिक्विड को एक्सक्रूड कर रहे हैं और वो नेचुरल इस एनवायरनमेंट में आके सॉलिडिफाई हो जा रहा है. ऐसे करके ये 3D ऑब्जेक्ट हम इस टाइप से हम क्रिएट कर सकते हैं. सर वीडियो दिखाई नहीं दे रहा है. हेलो,
sorry. ठीक है, तो आपने अभी 3D प्रिंटिंग के एप्लीकेशन देख लिए, कैसे किसी भी रोबोट को हम यूज कर रहे हैं कुछ भी 3D प्रिंट करने के लिए, हम रियल टाइम में कैसे हम कोई भी ऑब्जेक्ट बना सकते हैं। जो नेक्स्ट पार्ट है, हम देखेंगे कैसे हम इन रोबोट्स को सर्जरी में, रियल टाइम सर्जरी में यूज कर सकते हैं, राइट। तो पहले क्या होता था, डॉक्टर मैनुअली कोई भी सर्जरी परफॉर्म करता था। जैसे मान लो कि कुछ हार्ट में अगर कुछ क्लॉट है, मतलब वेन में क्लॉट है, या फिर कुछ गॉल ब्लैडर में स्टोन है, वो निकालने के लिए पूरा आपका सर्जरी करना पड़ता है। बट अब यहाँ पे देखो वीडियो में, ये सर्जन कहीं और बैठा हुआ है और वो अपने हैंड मोशंस को इन रोबोटिक टूल के मोशन में कन्वर्ट कर पा रहे हैं, और ये जो टूल है ये पेशेंट्स के अंदर जाते हैं और सर्जन कहीं पे भी बैठ सकता है और वो कहीं से भी ऑपरेट कर सकता है। तो उसका जो हैंड मोशन है वो इजिली हम कहीं किसी भी रोबोटिक टूल पे ट्रांसलेट करके वो सर्जरी को परफॉर्म कर सकते हैं। तो ये एक एप्लीकेशन है रोबोट्स का सर्जरी में। ओके, हम इसके एक पार्ट्स देखते हैं क्या पार्ट है। तो बेसिकली रोबोटिक सर्जरी में क्या होता है, एक कंसोल होता है जिसको हम कहते हैं सर्जन कंसोल, जहाँ पे सर्जन बैठता है, और ये कुछ चार आर्म्स होते हैं सर्जन कंसोल, यहाँ पे स्क्रीन लगा रहता है। तो ये जो एक आर्म है, दिस इज फॉर एंडोस्कोप, यहाँ पे एक कैमरा लगा रहता है और इससे डॉक्टर जो है उसको काफी अच्छा थ्री डायमेंशनल व्यू मिलता है और उसमें डेप्थ इंफॉर्मेशन भी है। और बाकी ये जो टूल्स हैं, यहाँ पे कुछ टूल्स लगे रहते हैं जिनको, जैसे इस टाइप के टूल्स लगे रहते हैं जो सर्जरी में यूज किए जाते हैं। तो ये पेशेंट कार्ट है, यहाँ पे एक एंडोस्कोप हो गया, और ये तीन जो है वो टूल्स है जिनको डॉक्टर कहीं और बैठ के भी ऑपरेट कर सकता है, ठीक है। उसके बाद एक कंप्यूटर इंटरफेस है, ये विजन कार्ड है। तो ये विजन कार्ड ये स्पेशल क्यों है, ये आपके आम टीवी जैसा नहीं है। सो यहाँ पे हमें काफी अच्छा थ्री डायमेंशनल व्यू मिल जाता है, मतलब यहाँ पे जो डेप्थ इन्फॉर्मेशन, अगर आप इमेजिन करो अगर डॉक्टर के पास डेप्थ इन्फॉर्मेशन नहीं है तो सर्जरी कैसे करेगा, उसको पता नहीं है कि कितने डीप में काटना है, वो कुछ और भी काट सकता है, राइट। सो एक डेप्थ इन्फॉर्मेशन होना भी बहुत जरूरी है ताकि डॉक्टर अच्छे से ऑपरेट कर सके। फिर जो सर्जन कंसोल, जहां पे सर्जन बैठा रहता है, तो ये वाला पार्ट है जहां पे उसे काफी अच्छे से थ्री डायमेंशनल व्यू मिलता है, ओके। और ये उसके कुछ टूल्स हैं, तो ये हैंड टूल है जो जिसमें अपने फिंगर को रख के और अपने जो भी हैंड मोशन को वहां पे कन्वर्ट कर सकता है। तो अब इसका बेनिफिट क्या है, पहले जो सर्जरीज होते थे, फॉर एग्जाम्पल मान लो कि स्टोन के लिए जो गॉल ब्लैडर की सर्जरी होती थी, उसमें काफी बड़ा इंसिजन लगता था, ओके, और फिर पेशेंट को एक हफ्ता दो हफ्ता बेड पे ही रहना पड़ता था, रिकवरी टाइम भी बहुत लगता था। उसके बाद क्या हुआ, मिनिमली इन्वेसिव सर्जरी आई। मिनिमली इन्वेसिव सर्जरी मतलब आपको इतना बड़ा इंसिजन लगाने की जरूरत नहीं, आप एक छोटा सा होल करेंगे, उसके अंदर से रोबोटिक टूल डालेंगे और फिर आप कहीं से भी उसको ऑपरेट करके निकाल सकते हैं। तो इसका बेनिफिट क्या है पेशेंट के लिए, कि एक तो वो काफी जल्दी उनका रिकवरी टाइम होगा, क्योंकि जो भी इंसिजन है वो ज्यादा बड़ा नहीं है, राइट। उसके बाद जो ब्लड लॉस है वो भी कम होगा। ब्लड लॉस कम होने का कारण क्या है, क्योंकि बड़ा इंसिजन तो है नहीं, छोटे इंसिजन से इतना ब्लड का लॉस होगा नहीं, और मेन इंपॉर्टेंट है कि शॉर्टर हॉस्पिटलाइजेशन। तो हमारे जैसे डेवलपिंग नेशन के लिए क्या है कि बहुत सारे पेशेंट्स होते हैं, तो उन्हें देखने के लिए ये बहुत जरूरी है कि जल्दी पेशेंट रिकवरी हो और ताकि वो दूसरे पेशेंट को देख सके, राइट। उसके बाद मिनिमली स्केरिंग स्कार होता है, मतलब अगर आप बड़े इंसिजन सोचेंगे तो स्कार आपको बहुत सारे निशान होते हैं, बट आज इन सर्जरीज में क्या होते हैं, बहुत छोटे मिनिमली एक होल करते हैं तो उसका इतना बड़ा स्कार होता नहीं है। तो ये एक बेनिफिट है। अगर हम सर्जन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें कि उनको क्या बेनिफिट है, तो एक तो सबसे पहले कि हम जो कैमरा अंदर डालते हैं वो उससे काफी अच्छा एक इमेज आता है डॉक्टर के पास, तो उनके पास काफी, मतलब काफी एक रियल टाइम का इमेज है, जिससे वो काफी अच्छे से कैमरे को, क्योंकि मूव भी कर सकते हैं वो, तो काफी अच्छे से कहीं पे भी किसी भी कॉर्नर पे भी वो देख सकते हैं। दूसरा क्या है कि आप इमेजिन करो कि कोई डॉक्टर है वो सर्जरी कर रहा है, कुछ 6 घंटे या 7 घंटे की सर्जरी है, डॉक्टर भी तो एक इंसान ही है, तो उसके हाथ में फटीग भी आ सकता है, वो थकेगा भी,
अब यहाँ पे क्या है कि वो अपने जो भी हैंड मोशन है वो रिलैक्स होने के लिए एक बहुत सारे प्रोटोकॉल्स होते हैं इसमें, वो सेट करके वो आराम कर सकते हैं। मतलब उसको जरूरी नहीं है कि वो सर्जरी कर रहा है, थोड़ा सा रेस्ट भी कर सकते हैं, अपने रिफ्लक्स को वो भी कर सकते हैं और फिर वो सर्जरी दोबारा स्टार्ट कर सकते हैं। तो उसके पास ये वाला पार्ट होता है। एक पार्ट है ग्रेटर प्रिसिजन, मान लो कि कोई बहुत माइनर मतलब बहुत माइक्रो सर्जरी काइंड ऑफ थिंग है तो रियल हैंड से करना बहुत डिफिकल्ट होता है डॉक्टर्स के लिए, बट हमारे पास क्या है यहाँ पे मोशन को हम इजिली कंट्रोल और उसको हम मैक्सिमाइज या मिनिमाइज भी कर सकते हैं, वो हमारे हाथ में। एक छोटे से एल्गोरिथम से हम, अगर मान लो कि डॉक्टर चाहे यहाँ पे 5 सेंटीमीटर मूव करे, बट एल्गोरिथम के थ्रू ये 5 सेंटीमीटर को हम 2 mm में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये एक बेनिफिट है सर्जन्स के लिए। और अभी कोविड टाइम में तो आपने देखा ही है कि जितना ज्यादा जो कांटेक्ट में आते हैं उनमें कोविड ज्यादा ट्रांसमिट होता है, तो काफी सारे हॉस्पिटल भी बनते हैं। बट इन सब डिवाइस से क्या है कि डॉक्टर या सर्जन कहीं और बैठ के भी उसको रिमोटली मतलब विदाउट किसी भी डिजीज के कॉन्टेक्ट में आए बिना भी ऑपरेट कर सकते हैं। ठीक है, तो अभी जो सिस्टम है वो द विंसी नाम का सिस्टम है। तो उसमें क्या है कि 4 आर्म्स हैं ऐसे, ठीक है, करेक्ट। बट अब जो सिस्टम आ गए हैं उसमें एक ही ट्रॉकर है। तो ये सबसे एडवांस मशीन है द विंसी का, उसमें सिर्फ अब एक होल करना है और इसको हम कहते हैं स्नेक लाइक रोबोट। तो यहाँ से ये 4 टूल निकलेंगे और ये सेम परफॉर्म करेंगे जो ये सारे टूल्स करते थे। तो ये एक एडवांसमेंट है कि कैसे डिजाइन में प्रोग्रेस हुआ और ये हमें मिला। ओके, तो ये अभी का सबसे लेटेस्ट जो टूल है वो यही है। ये कुछ काम है जो हम यहाँ पे CSIO में कर रहे हैं। तो हम भी काफी 5 या 6 साल से रोबोटिक सर्जरी के ऊपर काम कर रहे हैं और हमने भी कुछ टूल्स डेवलप किए हैं। तो ये कुछ फोटोज हैं उनके। तो ये एक हैंड टूल है, मतलब हैंडल है, जो सर्जन हैंडल हमने देखा था। और ये एक आर्म है, रोबोटिक आर्म है। मैं आपको वीडियो भी दिखाऊंगा इसका। और ये सारे छोटे छोटे टूल्स हैं, ठीक है। और ये भी एक टूल है। तो इससे क्या होता है, मान लीजिए कि सर्जन कोई भी 5 या 6 घंटे की सर्जरी कर रहा है तो उसके हाथ में भी फटीग आएगा और उसके हाथ में ट्रेमर होगा। अब आप इमेजिन करो कि वो तो कहीं और बैठ के ऑपरेट कर रहा है, अगर उसका ये ट्रेमर, वो इधर से हाथ को मूव कर रहा है और उधर वो कुछ कटिंग वाला सर्जरी परफॉर्म कर रहा है, तब उसके हाथ का जो ट्रेमर है वो मोशन भी चला जाएगा वहां पे, तो वहां पेशेंट का क्या हाल होगा आप सोच सकते हैं। बट इन सब के मदद से, कुछ एक्सेलेरोमीटर और कुछ डिजाइन के मदद से हमने क्या किया, अगर वो सर्जन के हाथ में ट्रेमर आएगा भी तो हम उसको हटा सकते हैं। मतलब हम डिटेक्ट कर लेंगे कि ये ट्रेमर है और उस मोशन को हम आगे रोबोटिक टूल तक नहीं जाने देंगे। ये कुछ और फोटोज हैं। तो ये एंडोस्कोप है जो इमेज के लिए था, और मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूँ। तो ये हैंड टूल है। अब हम मिमिक करने की कोशिश करेंगे कि हम जो हाथ से कर रहे हैं वो हम देखेंगे कि स्क्रीन पे आ रहा है। तो हम मतलब एक तरीके से ये इंफॉर्मेशन स्टोर कर रहे हैं पहले और फिर हम वो उसको रोबोटिक टूल पे देंगे। सॉरी, एक्चुअली कुछ हैंग हो गया था, मैं फिर से चला देता हूँ। ठीक है, आप इधर देख सकते हो जो हैंड मोशन है हम उसको रेप्लिकेट कर रहे हैं।
ये रोबोटिक टूल है, अब इसको अब देखो कैसे फिर हम जो हैंड मोशन है उससे कंट्रोल कर रहे हैं, और ये सब कुछ रिमोटली हो रहा है, कोई कनेक्शन नहीं है दोनों के बीच में। तो हम काफी प्रिसाइसली इनको कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये कुछ काम था जो CSIO में हमने किया है लास्ट 5 to 6 ईयर्स में। अब एक दूसरा वीडियो देखते हैं, मैंने काफी सारे वीडियोस डाले हैं ताकि समझ में आए कि रोबोटिक्स के डिफरेंट एप्लीकेशन क्या हो सकते हैं, और आप भी कुछ ऐसा कुछ सोच सकते हैं अपने, मतलब क्योंकि पहले ये सब कुछ साइंस फिक्शन था बट अब रियलिटी है, राइट। तो ये कंपनी है फेस्टो, वो क्या करते हैं, वो बायो मिमिकिंग करते हैं। नेचर में कोई भी जो एनिमल है, जैसे ये एक बैट है, इसको उन्होंने पहले स्टडी किया काफी अच्छे से उसके सारे मोशंस को, फिर ये एक आर्टिफिशियल बैट बना है। तो आप देख सकते हो कितना रियल, मतलब अगर आप दूर से देखोगे आपको ये मैकेनिज्म नहीं दिखेगा तो आपको लगेगा सही में एक बैट आ रहा है। तो ये एक बैट का मिमिक है, यहाँ पे सीरियल और पैरेलल आप मैकेनिज्म देख सकते हो डिफरेंट जो यूज हुए। दूसरा ये एक्वाजेली है, ऑक्टोपस का आपने नाम सुना होगा, इसके आप डिफरेंट फिन देखते हैं। तो ये बायो मिमिक है एक ऑक्टोपस का। तो ये सारे रोबोट डिजाइन करने के लिए पहले जो इन्वेंटर्स होते हैं, साइंटिस्ट होते हैं, वो काफी अच्छे से पहले नेचर को स्टडी करते हैं कि उनका क्या मोशन है, कैसे करते हैं, और फिर उसको रेप्लीकेट करके मशीन के थ्रू परफॉर्म करते हैं। ये एक बायोनिक व्हील बोट है, देख सकते हो कि स्पाइडर का थोड़ा थोड़ा रेप्लिका है। और ये काफी फेमस हुआ था तो आप में से बहुत सारे लोगों ने वीडियोस इसके भी देखे होंगे। ये फेस्टो का एक स्मार्ट बर्ड है। एक बर्ड का मिमिक है। तो आप देख सकते हो कितना डिफिकल्ट है बताना कि ये रियल है या फिर आप इसके मोशंस इतने नेचर के अलाइंड हैं। ये एक बटरफ्लाई है। तो यहाँ पर डाइवर्सिटी देख सकते हो, छोटे से लेके बड़े तक मिमिक करके उसको रियलाइज कैसे करना है। ये कंगारू है। तो ये कुछ रोबोट्स हैं फेस्टो के। फिर हम एक और वीडियो देखते हैं, हमने किचन रोबोट तो देखा था, अब ये एक पैरेलल रोबोट है जो पिज्जा बना रहा है। तो ये सारे काफी सारे मतलब यूज होते हैं रोबोट,
मतलब इनके रियल एप्लीकेशन इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन है जहाँ मैसिव प्रोडक्शन रिक्वायर्ड है. अब हाथ से पिज्जा बनाना तो बहुत डिफिकल्ट है, मतलब आप कितना ही बना सकते हो. ये सारे जो पैरेलल रोबोट्स हैं ये क्या करते हैं, ये पिज्जा बना के डिलीवर करते हैं. तो ये भी एक एप्लीकेशन है. नेक्स्ट आगे चलते हैं. अब एक और जो हम काम कर रहे हैं अभी, तो ये मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ जो हमारा अभी ऑनगोइंग एक रिसर्च है. तो आपने बहुत आजकल हार्ट अटैक के बारे में आपने सुना होगा, तो उसमें क्या होता है एक क्लॉट बन जाता है जिससे ब्लड सर्कुलेट इजीली नहीं हो पाता है, जिसका सबसे मेन कारण है हार्ट अटैक का. तो उसके बहुत सारे डिफरेंट रीजन हो सकते हैं. तो जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं कुछ सर्जरी कराने के लिए, तो पहले क्या होता था कि अगर ये क्लॉट निकालना है तो सर्जन पूरा लंबा सा इंसिशन करता था और ऑपरेट करके ये क्लॉट निकालता था. बट अब क्या आया टेक्निक, फॉर द प्रोसीजर यू विल बी प्लेस्ड ऑन अ, जो अब टेक्निक आया वो मतलब जो अभी रिसेंट टेक्निक यूज करते हैं उसमें हम क्या करते हैं कैथेटर, मतलब ये एक सिस्टम है ये एक्सरे ठीक है, और पेशेंट यहाँ पे लेटा हुआ है और डॉक्टर को रियल टाइम इमेज मिल रहा होता है इस एक्सरे से, और वो पर हम मतलब वो सर्जरी कैसे परफॉर्म करते हैं, कैथेटर एक हॉलो ट्यूब होता है वो हॉलो ट्यूब वो यहाँ थाई से या फिर हैंड, ये दोनों वेन काफी बड़े होते हैं, तो यहां से वो एक कैथेटर डालता है, ये एक हॉलो ट्यूब है, ये हॉलो ट्यूब फिर हर्ट तक जाता है और वहां से फिर अगर कुछ स्टेंट डालना है या फिर कुछ क्लॉट को रिमूव करना है कुछ भी करना है तो वहां से फाइनली सर्जरी विदाउट इंसिजन आराम से डॉक्टर ऑपरेट कर लेते हैं. तो इसको हम कहते हैं कैथेटराइजेशन, कार्डियक कैथेटराइजेशन ठीक है. अब यहाँ पे चैलेंज क्या है कि डॉक्टर को इन एक्सरे एक्सपोजर के सामने खड़ा होना पड़ता है, तो ये डॉक्टर के लिए काफी, क्योंकि एक्सरे काफी हार्मफुल होता है तो उनके लिए उनको एक बहुत बड़े शीट्स पहनने पड़ते हैं जो उनका क्लोथिंग होता है एक्सरे से बचने के लिए, तो ठीक से ऑपरेट कर नहीं पाते हैं. तो उन्हें इजिली क्या है कि वो जैसे हमने सर्जिकल रोबोट्स में देखा था कि कहीं और वो बैठे रहें और वो इस सर्जरी को ऑपरेट कर सके, तो उनको इस टाइप का कुछ मैकेनिज्म चाहिए. तो हमने क्या किया है, हमने कुछ ऐसा मैकेनिज्म बनाया है ठीक है, ये भी एक पार्ट है रोबोटिक एप्लीकेशन का. तो इसमें हमने क्या किया, हमने इस कैथेटर को एक रोबोटिक मॉड्यूल के अंदर डाला है, तो ये इस टाइप से परफॉर्म करता है ठीक है. मतलब डॉक्टर कहीं और बैठा हुआ है और वो इस कैथेटर को अंदर बाहर या फिर रोटेट, दो मोशन ही मेन इंपॉर्टेंट है जो उसको चाहिए वहां तक पहुंचने के लिए, हार्ट तक पहुंचने के लिए ठीक है. अब यहाँ पे बहुत सारे चैलेंजेस क्या आते हैं, अब ये जो कैथेटर है ये एक हॉलो ट्यूब है ठीक है, और आप ये जो पुली लगाया हुआ है तो आप खुद ही सोच सकते हो कि इसके फोर्स के वजह से इसमें कुछ डिफॉर्मेशन भी आ जाएगा. तो इन सबको डिजाइन करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि पहले हम इसका मैथमेटिकल मॉडल बनाए, एनालाइज करें कि यहाँ पे कुछ स्ट्रेस ना है क्योंकि ये बॉडी से रिलेटेड है राइट. और ऐसा भी होना चाहिए कि ये सारे जो सिस्टम है ये बायो कंपैटिबल होने चाहिए क्योंकि ये बॉडी के अंदर जा रहा है, कुछ इन्फेक्शन होगा तो वो भी चला जाएगा. तो ये भी हम एक काम कर रहे हैं कार्डियक कैथेटराइजेशन के लिए. तो हम रोबोटिक मतलब रोबोट असिस्टेड कार्डियक कैथेटराइजेशन बनाने की कोशिश कर रहे हैं ठीक है. अब एक और वीडियो मैं आपको दिखाता हूँ जिसको हम कहते हैं जेमेनॉइड्स. ये भी एक टाइप के रोबोट है, आपने काफी सारे सोफी रोबोट के बारे में सुना होगा जिसको अब सिटीजनशिप भी दे रहा है यूएई. तो ये सारे रोबोट एकदम ह्यूमन अपीयरेंस के हैं, तो हम इसको कहते हैं जेमिनॉइड्स ठीक है. अब आप यहाँ पे देखो ये ओरिजिनल ह्यूमन है और ये इनके रेप्लिका है, तो ये भी एक एप्लीकेशन है.
जो एक सोशल रोबोटिक्स का पार्ट है उसको डेवलप करने के लिए ये सारे एप्लीकेशन है. बहुत सारे लोग अकेले रहते हैं, लोन रहते हैं, तो उनके लिए ये सारे एप्लीकेशन है जेमिनोइड्स के. तो ये भी एक एप्लीकेशन है. ठीक है, तो बस मैं यहीं पे ही खत्म करता हूँ. आपके कोई क्वेरी है तो आप पूछ सकते हो. थैंक यू वेरी मच. Thank you. It was quite interesting and like entertaining also. Mm-hmm. Sir, I'll be taking some question if there is. There is one question. How is the robot programmed to understand the human language? Okay, so this is another branch. Okay, so जैसे हमने अभी 3D printing में देखा था that first, what we do, we make the mathematical model of an object, और फिर हम उसको रोबोट को देके वो प्रिंट कराते हैं, right? Similarly, robot human language को समझ नहीं सकता, right? तो हमें क्या करना है, इस human, जैसे जो हम कुछ कह रहे हैं, जैसे हमने कहा मुझे, तो इस मुझे को हमें एक ऐसे लैंग्वेज में पहले ट्रांसलेट करना है कि वो रोबोट को समझ आ जाए. और रोबोट को क्या इन्फॉर्मेशन समझ आ सकता है, उसको सिर्फ बाइनरी समझ में आता है. अगर मशीन को हम देखें उसको 0-1 के अलावा और कुछ समझ नहीं आ सकता. तो पहले हम क्या करेंगे, इस मुझे को हम एक 0-1s में कन्वर्ट करेंगे और फिर हम उस रोबोट को देंगे तो उसको समझ आ जाएगा. तो ये भी एक नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग एक अलग फील्ड है जो जिसमें हम यूज करते हैं इन टेक्निक्स को. ओके, देयर इज वन क्वेश्चन दैट सर, व्हाट इज द मेन यूज ऑफ जर्मिनॉइड? जर्मिनॉइड का यूज मेन यूज क्या है? सो जर्मिनॉइड का यूज आप अगर सर्च करोगे, एक सोफी रोबोट है, सेम जर्मिनॉइड ही है. तो लोग क्या है कि बाहर पॉपुलेशन काफी कम है तो एक्सपर्ट की जरूरत है उन्हें, तो वो क्या करते हैं, जैसे उन्होंने बैंकिंग एप्लीकेशन के लिए एज अ मतलब आप मान के चलो एक आरएम जैसे हायर करने के लिए एक सोफी रोबोट है, उसको पूरा प्रोग्राम कर दिया और उसको बैंक में बैठा दिया है. अगर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए आप उससे इंटरेक्ट करो, वो आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे देगा. एक ह्यूमन के लिए लर्न करना डिफिकल्ट है, राइट? मतलब जहां पे ऐसा एक्सपर्ट या स्किल वाला ह्यूमन नहीं है तो वहां पे ये सब यूज करते हैं जेमिनी रोबोट्स. There is one like curious from Shivani Jain, like उन्होंने बायो लिया है, तो बायो में आगे जाके रोबोटिक्स में कुछ स्कोप है या मतलब? ऑफ कोर्स बायो में बहुत सारे फील्ड, क्योंकि अभी जो मैंने आपको सर्जिकल रोबोट्स के बारे में बताया तो उसमें बायो एक बैकग्राउंड है जो बहुत इंपॉर्टेंट है. और आजकल जो सबसे ट्रेंडिंग है, सो इस अभी हमने 3D प्रिंटिंग ऑब्जेक्ट का देखा, राइट? सो यू कैन थिंक अबाउट 3D प्रिंटिंग ऑफ ह्यूमन ऑर्गन. अगर हमें हर्ट प्रिंट करना है, अभी तो हर्ट ट्रांसप्लांट होता है एक बॉडी से दूसरे बॉडी में, तो प्रोस्थेटिक जैसे हमारा ईयर है, हैंड है, ये तो हम अभी भी प्रिंट कर पा रहे हैं, मतलब बायो कंपैटिबल. इमेजिन कि इफ यू आर एबल टू प्रिंट द हर्ट और किडनी और डिफरेंट ऑर्गन, तो वहां पे हमें ट्रांसप्लांट तो करना पड़ेगा बट किसी ह्यूमन नीड की जरूरत, मतलब किसी और से लेने की जरूरत नहीं है. तो ये काफी अभी फील्ड है जिसमें रिसर्च चल रहा है. सर हाँ हाँ शाम को क्लास नहीं है 3 बजे? हेलो अमिनुल, आपका शायद म्यूट है वॉइस. सर लाइक देयर इज अनदर क्वेश्चन, सो like what are the branches in robotics in IITs and all for engineering thing? So see, robotics is multidisciplinary. Agar aapka mechanical design mein hai ya fir aap matlab uske kafi different parts hain. Jaise aap computer science hai to algorithm development ek part hai jisme natural language processing aa jata hai. Fir mechanical design hai, wo kafi vast hai, usme pura robotic applications hai. Fir electronic embedded system hai, aap uske through bhi ek kuch kar sakte hain. और मैथमेटिकल तो है ही, मैथमेटिक्स और फिजिक्स तो हर एक रोबोट्स के मतलब एक बैकग्राउंड में है ही, जिसमें हम किनेमैटिक्स या फिर एलजेब्रा के थ्रू सॉल्व करते हैं. ओके सर, सो आई होप लाइक निरंजन सर वी कैन नाउ एंड दिस सेशन. आई होप देयर इज ओके. सो थैंक यू ऑल द
scientists from various labs of CSIR and especially our guest. And I'd like to thank all the faculties from MPSCI, Madhya Pradesh Council of Science and Technology, and all the nodules of Jigyasa team at CSIR, CSIU, and Director CSIU for your cooperation and participation. So I think we can now end our session. So it was quite interesting and an entertaining session for us, artificial intelligence and all. That is, it is being quite important nowadays, important topic nowadays, because modern days are coming and robots are everywhere now. So thank you for your participation, everyone. Thank you, sir. Thank you very much. Thank you for all the teams, Dr. Suganda, Ranjan Jha, and you also, and your panel is also given the thanks for all of you. Thank you. Okay.